एक बार ये नीचे वाला वीडियो देखिए। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले प्लीज। बैठ भाई, गाड़ी मैं चलाऊंगा। अबे पटाखे मत फोड़ भाई, बाइक खराब हो जाएगी यार, समझ भाई। पागल है क्या यार तू? भाई पटाखे मत फोड़, पेट्रोल नहीं है यार इसमें। मत फोड़ पटाखे यार, इंजन खराब हो जाएगा इसका। अबे मत फोड़ना पटाखे, मना करते रहूं तुझे।